Nokia 1. How to remove FRP lock. नेक्स्ट वाईफाई कनेक्ट करके यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। बैक यहाँ से भी कोई टॉक बैक भी ऑन नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे इंडियन हिंदी सेलेक्ट कीजिए। अब नेक्स्ट कीजिए। अब यहाँ से देखिए कुछ नहीं, यहाँ पे भाषा सेटिंग यहाँ पर मैंने इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट किया है, थोड़ा इजी रहेगा इसलिए। यहाँ पे आप यहाँ जाएंगे, यहाँ पे क्लिक कीजिए 3 डॉट हेल्प एंड फीडबैक। यहाँ पे आप सर्च करेंगे डिलीट एप्स, तो ये ओपन होगा। इस पे आप यहाँ क्लिक करेंगे तो सीधा ब्राउज़र ओपन हो जाएगा आपका गूगल क्रोम। यहाँ से आप एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे एपेक्स लॉन्चर। ये कोई सी भी साइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड अगर डाउनलोड नहीं लग रही तो यहाँ क्लिक हियर पर क्लिक करके दोबारा स्टार्ट कर सकते हैं। अलाउ, ओके, डाउनलोड हो रही है, वेट कीजिए। यहाँ पे चेक कर सकते हैं आप डाउनलोडिंग में। डाउनलोड होने के बाद इंस्टॉल, ओपन करेंगे। आप चाहते हैं तो इसको बाईपास भी यहाँ से कर सकते हैं। उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन रिमोट GSM एज FRP के नाम से एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी पड़ेगी। वो मैंने एक अलग से वीडियो बनाया, आप वो देख सकते हैं। अगर आपके पास कोई बॉक्स है या टूल है तो आप उससे सिंपली ADB इनेबल करके भी इसको रिमूव कर सकते हैं। कोड टाइप *#*3727333#। कोड वर्क नहीं कर रहा है इसमें। तो उसके लिए फिर एप्लीकेशन से ही करना पड़ेगा।
दोबारा जाएंगे यहाँ पे गूगल, ये एप्लीकेशन है वो रिमोट GSM एज APK, डाउनलोड करेंगे। कदे और मेरा चार्ज भी थी और फिर मेरा ये हो रही बैग डाउनलोड हो रहा है। रखी थी बोला अभी डाउन हो गया। कोई बात ये इंस्टॉल करेंगे ऐप को। ऊपर खाली थी भाई ये कपड़ा हाथ इसको ओपन नहीं करना है, इसको डन करना है और अब बैक आने हैं बिल्कुल। ये आगे बैक सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में सिक्योरिटी इसकी कहाँ पे है, सिक्योरिटी एप्स एंड परमिशन, सिक्योरिटी में हम जाएंगे अब डिवाइस एडमिन ऐप, इसमें ये जो है इसको डिसेबल करेंगे, ये डीएक्टिवेट होगी। अब ऐप्स के अंदर जाएंगे, ऐप्स एंड परमिशन में यहाँ पे शो सिस्टम ऐप्स। अब इसमें 2 एप्लीकेशनों को बंद करना है, मैं बता देता हूँ। गूगल प्ले सर्विस डिसेबल और गूगल प्ले स्टोर, दोनों को बंद कर देना है। अब जो कि हमने एप्लीकेशन वो इंस्टॉल की थी रिमोट वाली, उसकी सहायता से हमें अपनी आईडी डालनी है। अब इसमें ऐड अकाउंट करेंगे गूगल पे, आपकी जिसका भी जो आपको आईडी याद हो, गूगल की जिसका आईडी और पासवर्ड याद हो वो आईडी डाल दो, कोई भी अपनी आईडी। जैसे मैं मेरी आईडी डाल रहा हूँ, ये आईडी है, पासवर्ड डालिए, पासवर्ड डाल दिया मैंने, एग्री, आईडी डल गई है यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे अकाउंट हो गया। अब दोबारा से जो सेटिंग हमने बंद की थी उनको दोबारा से रीओपन करना है, इसको ऑन करना है, एक्टिवेट कर दिया। जो एप्लीकेशन डिसेबल की थी उनको इनेबल करना है। ऐप्स में जाएंगे, बैक, यहाँ पे जाएंगे सिस्टम ऐप्स, गूगल प्ले सर्विस, इसको इनेबल और इसको भी इनेबल। अब सिंपली रीस्टार्ट करना है। दो रेख कुड़ियाँ आ गई, इतने सारी ब्याह हुई, 2 कुड़ियाँ हो गई, 1 कुड़ी
ये कौन है? चेक कीजिए, लेट्स गो स्किप। आईफोन और डाटा किस पर है? चेकिंग फॉर अपडेट, अकाउंट एडिट सक्सेसफुली, नेक्स्ट करके फ़ोन ऑन हो जाएगा। अब अपना अकाउंट डिलीट करके आप दोबारा रीस्टोर कर दीजिए। मैं आपको बता देता हूँ, नॉट नाउ, स्किप एनीवे, लगभग ओपन हो चुका है हमारा FRP लोग। कोई भी अगर आपको उसमें दिक्कत आए, प्रॉब्लम आए, आप कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ओपन हो गया। अब सेटिंग में जाके दोबारा से रीस्टोर, सेटिंग, पहले अपना अकाउंट डिलीट कर दीजिए यहाँ से, रिमूव अकाउंट, Thanks for watching.